हे फ्रेंड्स, आज के वीडियो आपके लिए लेके आए मैं 5 ग्रीन स्किन सब्सक्राइब ग्रीन स्किन। जब भाई आते हैं ना, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करना मत भूलना हमारे चैनल को। एक्चुअली मैं बोल ही रहा हूँ भाई, भूलना मत, ठीक है ना। तो मतलब ये बोलते जब एनिमेशन आता है, सब्सक्राइब का बटन आता है, बटन क्लिक होता है, बेल आइकन आता है, क्लिक होता है, शेयर का ऑप्शन आता है, क्लिक होता है, तो वो ग्रीन स्क्रीन कहाँ से डाउनलोड करता हूँ मैं वो तो नहीं बताने वाला। अगर आप कहोगे तो मैं बता भी दूंगा, सिखा भी दूंगा कैसे बनाते हैं, अपने हिसाब से कैसे क्रिएट कर सकते हो, बना सकते हो। और आज की वीडियो में 5 लेके आया हूँ, अपने हिसाब से जो भी आपको पसंद आए डाउनलोड करना मत भूलना। नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है सभी का, 5 या 5 ही है, ज़्यादा नहीं है। अगर आप कमेंट करोगे तो और भी ज़्यादा इन फ्यूचर लेके आ जाऊंगा आपके लिए, ठीक है ना। बहुत सारे भाई तगड़े तगड़े हैं और बहुत सारे। तो मेरे पसंद के जो मैं यूज़ करता हूँ वो आज आपके लिए लेके आऊँ। आप उनको यूज़ कर सकते हो अपनी वीडियोस में, बिना वाटरमार्क, फ्री है, कुछ भी पेड नहीं है। तो डाउनलोड करना मत भूलना और देख लो वीडियो। जिप फाइल है तो उसको एक्सट्रैक्ट करना मत भूलना। तो मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। टेक एंड गुड बाय, सी यू सून। Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.